ये है पुन्नी। ये कल हमारे दुकान के ऊपर के नाले में गिरी थी। ये पूरी भीग चुकी थी और इसका हालत बहुत ही गंभीर था। फिर मैंने और भैया ने इसको थोड़ा थोड़ा सुखाने की कोशिश की टिश्यू पेपर की मदद से। फिर मैं इसको घर ले आई। फिर घर में मैंने इसको हीटर दिखा के पूरा अच्छे से सुखा दिया। सूखने के कुछ 1 घंटे बाद ये अच्छी हो गई और आज ये अच्छे से घूम रही है मेरी क्यूटी क्यूटी।